The second session, 3 wickets, that is identical number of wickets as in the first session, falling. India at the moment in a spot of bother. And we have got Vijay Dahiya, former Indian cricketer, and Rakesh Rao, eminent sports journalist, to talk about it. Vijay, no solid partnership really. The highest partnership yielding only 36 runs between Virat Kohli and Ajinkya Rahane. You just said, man, just 3 wickets. Unfortunately, we had to add 3 in the first session as well, and they become 6. Yeah. And that's the whole bigger picture and a bigger worry. If you keep losing wickets and if you lose 6 in 2 sessions, I don't see partnership happening at all. And this is what it's been continuing. Unfortunately, we're not learning from our mistakes. This is what we've been saying. If the conditions are helping the bowler, you have to spend some time. Nobody's putting that price tag on the wicket, and that's the reason why Indian team is struggling at the moment. Lekin Rakesh, pichle match mein bhi arshatak lagaya tha kaptan Kohli ne, aaj bhi 50 run banaye, 96 gendon ka samna kiya, 8 chauke, kuch acche cover drive. Kya settled lag rahe the kaptan? Settled to lag rahe the, yes. Lekin jis ball pe out hue, wo mere khayal se bahut hi khas ball thi. Aur lekin aisi ball aap expect karte hain Virat Kohli कि ऐसे बॉल से आप डील करना, मतलब उनको आता है डील करना है, मतलब हमने विराट कोहली का इससे अच्छा वर्जन देखा है. लेकिन अभी क्या कहें कि वक्त वक्त कुछ उनका चल नहीं रहा, उनका साथ नहीं दे रहा है. लेकिन बहुत बहुत कंसिस्टेंटली यही हो रहा है. आप 50 बनाएं या ना बनाएं, आपके आउट होने का तरीका मोर और लेस वही है, मतलब ऑफ स्टंप, विकेट कीपर या स्लिप कॉटन, आप यहीं पर आप आउट हो रहे हैं. और मतलब ऐसे से कि यू डोंट हैव टू रीइन्वेंट द व्हील, तो इंग्लैंड को कुछ नया करने की ज़रूरत ही नहीं है. दे नो द ट्रिक एंड दे हैव बीन एग्जीक्यूटिंग इट कंसिस्टेंटली. एक कहावत है क्रिकेट में या कहीं भी कहते, जब आपका सही समय चल रहा हो तो आप जितना लंबा उस पैच को खींच सकते हैं खींचे, क्योंकि जब समय सही नहीं होगा तो फिर वो भी दिक्कतें होती हैं. फिर एक अच्छा बॉल गिर सकता है, ख़राब डिसीजन, ब्रिलियंट फील्डिंग, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं. तो विराट ने उतना करा हुआ है. आप देखिए कि 50 के बाद भी हम बात कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि थोड़ी देर पहले वो 23,000 सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले की आंकड़े की भी हम बात कर रहे थे. उनके 50 इसलिए भी सिर्फ 50 लग रहे हैं क्योंकि उसके आसपास 25, 30, 40 भी नहीं है. तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है. या जब और कोई 40, 50, 100 बना रहा है तो फिर इनके बैट से 50 नहीं निकल रहे. तो वो कलेक्टिव एफर्ट जो चाहिए ना, देखिए टीम गेम है, खेलते इंडिविजुअल्स ही हैं. वो इंडिविजुअल अपना जो परफॉर्म करते हैं वो टीम की किटी में जुड़ता है. तो अनफॉर्चुनेटली इनके 50 और भी ज़्यादा कम लग रहे हैं. और हर आदमी यही बोले जा रहा है बार बार, वो स्टैट 2019 के बाद 100 नहीं बना, 100 नहीं बना. पर अगर आप उस हिसाब से देखेंगे, उस हिसाब से Kohli, and also the fact that once again fell to Robinson, an average of 13.66 against this bowler. I think what you have to look at what Rakesh Bhai has just mentioned about the way you're getting out. You know, if I'm a coach or somebody is coach and player comes and says that I'm getting out, and how, leg before, bowled, and you tell me 10 different ways of getting out, then I say it's a mental problem. But if I'm getting out in the same way, then it's a technical sort of a thing that where you have to go back to the drawing board and start talking about it, what's going wrong. So I think maybe that's one of the things. The other thing I feel is, because not much is happening on the other end, he's not playing his free game. And that's the reason why you're getting that sort of a ball where the conditions and there's no pressure on the bowlers. Let's try and understand that as well. So you will get a beauty. And these bowlers, English bowlers especially, apart from Anderson or bit of Broad, if you look at the English bowlers, most of them thrive in English conditions. You know, some of them don't even like traveling outside their country and play as fast bowlers. So you have to respect that. There's no doubt. There's no two ways about that. And that's what's happening here. जी, और पारी का ये 28वां ओवर था जब विराट कोहली को जीवन दान मिला, जो रूट से वो कैच छूटा था क्रिस वोक्स की गेंद पर. लेकिन एक तरह से जीवन दान थोड़ा रहने को भी कहिए कि वो जो रिव्यू लिया और विराट ने कहा रिव्यू ले लीजिए, तो अच्छा रिव्यू था, बच गए. बच गया तो अच्छा ही था क्योंकि लग नहीं रहा था, क्योंकि एक स्टेज पे ज़रूर लग रहा था कि बाउंस जो है वो इनके फेवर में जा सकता है, एंड इट वाज ऑब्वियसली मिसिंग द स्टंप्स. लेकिन देखिए, क्रिकेट में ये आपके हिस्से में आता है. ऐसा तो नहीं हुआ कि आपका हर रिव्यू गलत हो जाए. और लॉ ऑफ एवरेजेस तो विराट कोहली के फेवर में ही हैं अभी भी. अच्छा, क्योंकि इतनी गलतियाँ हो चुकी हैं कि अब तो कुछ सही भी होना चाहिए. तो है अजिंक्य रहाणे को वो लक, दैट स्लाइस ऑफ लक, जिस जो हम कहते हैं कि खेल में क्या लाइफ में भी चाहिए आपको, तो वो मिला, लेकिन वो उसका पूरा फायदा उठा नहीं पाए. विजय, वी वर टॉकिंग अबाउट दिस कॉमन थ्रेड रनिंग थ्रू द डिसमिसल्स, इवन इन अजिंक्य रहाणे केस
good length outside of Nick behind, you're already shaking your head. Yeah, because there are a lot of things going on in his mind. You know, every time when there is a talk, whether whatever people say, you're mentally strong, you know, looking at what other people are saying, it definitely plays in your mind. And this is what's happening when you see Pujara playing the way he plays. There's no change in his style. That's the way he plays. But what is evident as far as Rahane is concerned, that he's getting into some sort of a shell and he's not able to come out of that. And you see that in his body language. You see that the way he's playing. Look at the hesitation in running between the wickets. He's got out at least, I think, two times to run out or something. That shows again. When we discuss someone's footwork, we say your footwork is absolutely related with your mindset. If your feet are not moving, it means your mind is also stuck. This is what is happening. And I think this is what's happening with Rahane as well. He's under tremendous pressure. And it's at the moment that is overtaken his batting style. Ji, aapne overtaken bola to main bata dun ki ओवरटन ने ही ये विकेट लिया था अजिंक्य रहाणे का और 14 रन बनाए भारत के उपकप्तान ने और मोइन अली कम से कम आज दिखे बहुत शानदार कैच कह सकते हैं अंततः लेकिन 50 ओवर से ज़्यादा ओवर हो गए मोइन अली बॉलिंग करने नहीं आए अब तक ये टेस्ट मैच का पहला दिन और कम से कम आज मैंने ओवर इतना अच्छा स्पिनर के लिए मिले अच्छा। कि आप उनको दूसरे सेशन में ले और दूसरी बात क्या आप 6 से ज्यादा क्या 11 विकेट चाहते हैं एक दिन में जब आपका हर बॉलर अभी आपने थोड़ी देर पहले एक स्टार्ट विकेट ले रहा है बिल्कुल अमित ने स्टैट पढ़ा था वो बोला था कि हर गेंदबाज के नाम के सामने विकेट है जब आपके सारे गेंदबाज रोटेट होकर आपको वो दे रहे हैं जो चाहिए और एक और चीज़ है देखने वाले अमित कि सिर्फ विकेट के अलावा आप देखिए तो रनों पे भी अंकुश है आप स्पिनर को तब ला सकते हैं और जब 4 गेंदबाजों के साथ आप खेलते हैं पहले दिन खेलते हैं और विकेट लेने की खुराक आपको मिलती रहती है तो आप वैसे ही नहीं थकते हैं मुझे तो लग रहा है कहीं ना कहीं उस टीम के अंदर एक कॉम्पिटिशन है कि विराट को कौन आउट करता है ये ना छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो आपको रखती है एक तगमा होता है जो देने की ज़रूरत नहीं पड़ती कई ऐसे इनाम होते हैं जिन्हें आप महसूस करते हैं ये उस तरीके की है कि अगर आप उनको आउट करके अभी टीम में गए होंगे ना तो जिससे भी आपकी नज़र मिल रही होगी उससे एक अलग नज़र मिलती है और वो नज़र में आपको पता होता है कि भाई ये किसको आउट करके आया है तो ये चीज़ें हैं आपको मैन ऑफ द मैच दुनिया के लिए होता है ड्रेसिंग रूम का मैन ऑफ द मैच अलग होता है मुझे एक मैन ऑफ द मैच याद आ गए जो सवाल पहले कॉलर ने पूछा था कि 2002 के टेस्ट मैच में राहुल द्रविड़ ने जब 217 बनाए थे ओवल पर और अब तक दो ही बार ऐसा हुआ है कि दोहरा शतक लगा है सुनील गावस्कर साहब 1979 और राहुल द्रविड़ 221 जी 221 और हमारे जो स्टैटिस्टिशियन है रवि कांत जी उन्होंने 2 सेकंड में खोज निकाला कि रनआउट किया था एशले जाइल्स ने और एलेक्स स्टुअर्ट विकेट कीपर थे इट वॉज अ कॉम्बिनेशन तो एशले जाइल्स अब तो इंग्लैंड क्रिकेट के एडमिनिस्ट्रेटर भी हैं बिल्कुल हाँ सिलेक्शन तरफ निकल गए हैं और उन्होंने कई काउंटी साइज के भी यू नो सीईओ थे तो इस तरीके से एशले जाइल्स ने एक बार सचिन तेंदुलकर साहब को बहुत तंग किया था राउंड द विकेट वो लेफ्ट आर्म अपनी स्पिन करके बहुत तंग किया था जब घर पे खेलने के लिए आए थे तो हाँ कई बार जब आप इतना लंबा खेल जाते हैं तो फिर ऐसे ही कोई तरीके होते हैं आउट करने के और आपने गावस्कर सर का नाम किया राहुल द्रविड़ के बारे में बात करी आई थिंक ये कुछ इस तरीके के एग्जाम्पल हैं कि वो जो डिसिप्लिन आपको बैटिंग में चाहिए ना वो डिसिप्लिन ऑफ द फील्ड लाइफ में भी नजर आता है और ये वो गुड बॉय वाली इमेज है वो इतनी लंबी चलती है कि कुछ भी हो जाए आप उनके साथ रिलेट करके ये कहना चाहते हैं कई लोग ऐसे हैं कि तो पॉपुलेशन हमारी इतनी है कि हर किसी को करने के बाद भी कुछ बच जाता है तो आप ये कहना चाहते हैं कि बिल्कुल उनकी तरह होना चाहिए वो आपके रोल मॉडल हैं तो वो लोग तो कमाल की चीज़ है उनको उन लोगों के शटर 2-3 दिन पहले गिर जाते थे टेस्ट मैच क्रिकेट में और शायद लकी भी थे गावस्कर साहब के टाइम के अगर हम बारे में बात करें तो इतने ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन नहीं थे शायद जितने अब हैं अब ये ट्विटर नाम की चिड़िया और ये इंस्टाग्राम आपको बहुत ज़्यादा तंग करते हैं और पॉजिटिव चीज़ आपको 100 बोलनी पड़ती है किसी को नेगेटिव एक भी आपके दिमाग में रहती है इसीलिए आप आजकल देखते हैं ना प्लेयर जब बस से उतरते हैं तो वो हेडफोन्स वगैरह लगाए होते हैं वो इसलिए नहीं कि म्यूज़िक को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं वो जो बाहर की आवाज़ है उसको अपने जहन में घुसने से कानों में नहीं जहन में घुसने से दूर रखना चाहते हैं An English pace attack too has a role model in form of Anderson present for this match as well. And they've been disciplined and none of the wickets have been by fluke. We saw that each of them were giving their best. Earlier in the first 3 tests, we saw there were 2 bowlers shouldering all the responsibilities. Yeah. But right now, all 4 of them. All 4. That has a lot to do with the confidence that they've gained. And both of them have realized that, look, we are not the only 2 wicket takers. There are contributions from others. And that is precisely what we are seeing here. They are all competing with each other. That's why Moin is not getting to bowl. Because these guys are spot on. If they are there with a plan, you can see that it's getting executed. And the same, you know, that offside corridor, that is for them to just stay there. Indians are doing the rest. You know, it's like you just do what you can do and Indians are contributing equally. So
That's why you find those six wickets. And look at the way the dismissals have been, you know. It's just on the stumps, each one. Just on the pitch. It's not away from it. It is inside the square, that is from the wicket keeper to the cordon. That is it. All the wickets have fallen well within that. So they don't have to do anything different, as I said. And your fast bowlers have done the job because no spinner has been required since you have only one choice. And he hasn't come into play. Right. कुछ गप्पे शप्पे भी जरूर मारेंगे कि ये केनिंगटन ओवल का मैदान लंदन में है विजय और लंदन का लॉर्ड्स के मैदान की इतनी चर्चा पत्रकार भी उसे कवर करते ओवल ये भी कह सकता है कि लॉर्ड्स के होने के बाद भी मेरा वजूद है और मैं एक ही शहर में खड़ा हूँ ये भी आप कह सकते हैं और मेरी अलग अलग एक मिसाल है कई बार जब आप बात करते हैं और अगर काउंटी सर्किट के बारे में आप बात करें तो लॉर्ड्स में मिडिलसेक्स खेलती है और ओवल के अंदर सरे खेलती है और जो सरे के रिकॉर्ड्स हैं वो फिनोमिनल हैं तो उस ग्राउंड को शायद उस चीज़ का अपना मान होगा कि मेरे यहाँ पे जो फर्स्ट क्लास मैचेस हैं और जितने खिलाड़ी सरे ने इंग्लैंड को दिए हैं मुझे लगता है या जितने प्रोफेशनल सरे के लिए बड़े नाम खेले हैं उतने मिडिलसेक्स का शायद उतना बड़ा योगदान नहीं है। पंकज कह रहे थे कि टी टाइम गपशप बड़ी हॉट स्पाइसी रहेगी तो केनिंगटन ओवल का आसपास का दृश्य है उसकी कोई खास बात जैसे लॉर्ड्स में कहते हैं जी स्लोप है ओवल में कुछ खास ऐसा मुझे तो मेरी जानकारी में तो कुछ मैं इतना खास मैं पिन पॉइंट नहीं कर सकता हूँ यस बट बीइंग एन इंडियन हमको अगर किसी पिच ने होप दिया है सदियों से वो ओवल ही है With the last win coming in 1971. That was of course an epic win, a historic win to start with. And again in 1979, Gavaskar scoring the 221 and we falling short by 9 runs. And that was also the time when I remember G.R. Vishwanath was given out when he apparently looked not out. Okay. And that of course changed the things a little bit. But Oval always gave us hope. And that particular innings which I'm referring to, with Vengsarkar and Sunil Gavaskar taking India, they kept them on course. Mm. Then there was a heap of wickets. Mm. And that again, as I said, when Lords didn't give you that kind of hope at all, though somebody like, Dilip Vengsarkar scored 300s there. Mm. But the hope came from Oval, always, okay. Because it used to assist spin. Okay. Mm. And we went in with spin and we were waiting to play at Oval. Mm. Although the series would have got decided by then, okay. But we still went to Oval with hope. Mm. This time, of course, there's a change in the itinerary, so to speak. Mm. But the result doesn't... Usually, Oval hosts the last match of the series. Lekin humko lagta hai, 71 ki jo baat hui, Ajit Wadekar saab ki kaptani mein hum jeete, phir 86 mein, kya ye kaptan Virat Kohli ke paas jo team hai, aur ab jab humne pehle test match mein dabdaba banaya, Lords mein jeeta, bhale Leeds mein haare, kya ye shrinkla jeetne ki sabse achhi position mein hai Bharat aur itihas create kar de? देखिए इतिहास तो तब भी क्रिएट हुआ था और ये जो दबदबा एक ही मैच के बाद जीतने के बाद बन जाता है वो एक ही मैच खत्म थोड़ी होता है आपको कंसिस्टेंटली खेलना चाहिए पांच मैच की जो श्रृंखला है वो बहुत कम खेलने को मिलती है और आपके पास बहुत अच्छा मौका है मुझे लगता है कि कहीं ना वो जैसे अभी आपने बात करी या जिन शब्दों का आपने जिक्र किया होता है कि क्रिकेट है इसमें हर दिन एक नया दिन है और हर दिन एक नया मौका आपको देता है स्टार बनने का या आप कल से बेहतर करने का हम थोड़ा कैरिड अवे हो जाते हैं एक मैच की जीत के बाद 4-0 इंग्लैंड के पास है क्या आप तब से देखिए सिर्फ वापसी वही कर रहे हैं अगर हमने पहला पंच मारा था तो उसके बाद सिर्फ रोक भी नहीं पा रहे हैं बाकी खाए हमने सिर्फ तो वो और कहीं ना कहीं हम जब क्रिकेट के बारे में बात करते हैं ना या किसी भी स्पोर्ट के बारे में बात करते हैं तो उसको समझने की बजाय सिर्फ हम एक ही चीज़ रहते हैं कि कुछ भी हो जीत हम जाएँ सिर्फ अगर आप समझेंगे और कंडीशंस की रिस्पेक्ट करेंगे और अपोजिशन करेंगे तो फिर और ज़्यादा मज़ा आएगा आप खेलने में और आप अपने प्लेयरों के ऊपर शायद फिर उतना दबाव नहीं डालेंगे जितना अभी डाल रहे हैं So one ball at a time, one session at a time. As for the final session for the day, Vijay, quick predictions. Prediction अब तो survival वाली बात है यहाँ से आप जितने भी run जोड़ लेंगे वो आपको काम आने वाले हैं जिस तरीके से पंत खेल रहे हैं मुझे लगता है कि उनकी जो ताकत है वो ये मानी जाती है कि रन बनाए इस समय बहुत ज़्यादा शैल में खेल रहे हैं तो थोड़े बहुत रन बनाने की कोशिश करें जितने यहाँ से जोड़ लेंगे वो काम ही आएंगे राकेश Well, I can see that Rishabh Pant is playing like Tejeshwar Pujara. 4 runs of 21 delivery. Yeah, 15 but, to open his account. Yeah, but then at the same time, if India can survive the day, that itself will be surprising for me and it will be something great. I don't see that happening in Ari, but let's hope for the best. The only survival is runs. Runs. It's not about time at all. It's not about spending time in the middle. You need to, you know, at least, you know, keep the strike. You know, I mean, you have to keep it rotating. You can't just, you know,
think that you're going to survive every delivery. One delivery will have your name on it, and that's done and dusted. And as you said, oval for India has always been synonymous to hope. Let's hope 122 for six. By let's the end of the third session, it's 222 for six. All right, let's hope for the best. Yeah. Thank you very much, Rakesh and Vijay, for joining Thank us. Thank you so much. Pleasure. Yeah, thanks. Bye-bye. टी टाइम गपशप इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता थे प्रवीण चंद।